नमस्कार फ्रेंड्स, वेलकेयर थेरेपी में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आई हूँ बलगम के साथ खांसी का ट्रीटमेंट मैग्नेट थेरेपी के द्वारा। तो आप फ्रेंड्स ये ट्रीटमेंट कैसे करेंगे आपको बताती हूँ, देखिएगा। सबसे पहले आपने ये रिंग के साथ ये राइट हैंड की स्मॉल फिंगर पे आपने इसको ऐसे स्टिमुलेट करना है, ठीक है। 1 से 3 मिनट के लिए इस फिंगर को स्टिमुलेट करेंगे। उसके बाद आप मैं आपको मार्क लगा के बताती हूँ कि आप ये कैसे करेंगे। ये देखिएगा, ये जो सर्कल दिख रहा है ये इस जॉइंट का बिल्कुल आपने सेंटर लेना है, ठीक है। बिल्कुल सेंटर लेंगे। ये जॉइंट है, थर्ड जॉइंट है, इसका बिल्कुल सेंटर लेंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट जॉइंट आएगा, नेक्स्ट जॉइंट पे आप यहाँ पे एज पे लेंगे। जो सर्कल बना हुआ है, सर्कल का मतलब है कि यहाँ वाइट मैग्नेट विजिबल होना चाहिए, ठीक है। और जो ये सॉलिड है, ये जो लाइन ऐसे जॉइंट जा रहा है, जॉइंट के बाद यहाँ पे लगाएंगे आप येलो विजिबल मैग्नेट, ठीक है। इसी तरह बैक साइड पे आप क्या करेंगे, जो ये है, ये जॉइंट है, इसमें आप ये वाले जॉइंट और इस जॉइंट के बीच 2 डिवीज़न कर लेंगे, ठीक है। फर्स्ट को छोड़ के यानी सेकंड पे आप यहाँ भी सॉलिड मैग्नेट या सॉलिड कह दिया, येलो विजिबल करेंगे। येलो मैग्नेट विजिबल होना चाहिए। और जो नेक्स्ट जॉइंट आएगा, ये वाला जॉइंट, इसके ऊपर आप वाइट मैग्नेट विजिबल करेंगे, ठीक है। और जो अब ये नेल है, बिल्कुल नेल का ये सेंटर यहाँ पे आप येलो मैग्नेट विजिबल करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। मैं आपको लगाकर दिखाती हूँ आप कैसे लगाएंगे। ये देखिए, पहले हम वाइट मैग्नेट लगा लेते हैं। ये देखिए, वाइट विजिबल है और येलो स्किन को टच होगा। तो हमारा येलो जो वाइट विजिबल है, वाइट विजिबल कहाँ लगाना है, यहाँ पे और यहाँ पे और एक यहाँ पे, ठीक है। आपको मैं लगाकर दिखाती हूँ। आप ये रात को सोने के टाइम भी लगा सकते हैं और दिन में भी लगा सकते हैं। यानी ये मैग्नेट 6 घंटे कम से कम लगा कर रखिएगा। जो छोटे बच्चे होते हैं उनको थोड़ा 4 घंटे तक लगा के रख सकते हैं, ठीक है। ये देखिए, ये दोनों साइड सर्कल था तो मैंने यहाँ वाइट लगा दिए और एक यहाँ पे येलो लगाना है। ये येलो हम बाद में लगाएंगे। पहले जो इस साइड जो वाइट लगाना है, वाइट यहाँ पे लगाना है, वो भी लगा लेते हैं। ये येलो स्किन को टच करेगा और वाइट विजिबल रहेगा। ये देखिए, ठीक है फ्रेंड्स, ये 3 वाइट लग गए। ये जो लास्ट जॉइंट है, थर्ड जॉइंट है, इसका बिल्कुल हमने सेंटर लेना है। जो सेकंड जॉइंट है उसके साइड पे लेना है, ठीक है। और जो इधर है ये जॉइंट, ये वाला जो ये जॉइंट है,
ये जॉइंट है इसके बिल्कुल साइड पे ये लगाएंगे। ठीक है, तो आपको अब मैं येलो मैग्नेट लगा के दिखाती हूँ। ये देखिए यहाँ येलो लगा दिया। ठीक है, और यहाँ पे येलो लगा दिया, और यहाँ नेल के ऊपर जो सेंटर था, यानी नेल का जहाँ एज है यहाँ पे सेंटर में लगा दिया। ठीक है, तो ये आपका खांसी के साथ जो बलगम आती है ये उसका ट्रीटमेंट है। इसको आप करके देखिएगा, आपको डेफिनेटली अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। जो आयुर्वेदिक जानते हैं एक्यूप्रेशर, वो आप नोट कर सकते हैं। इसका ट्रीटमेंट है ज़ीरो स्पाइरल 459 से 036 स्टोन। ठीक है फ्रेंड्स, ये आप ट्रीटमेंट करके देखिए, आपको अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। और जो स्टूडेंट जिन्होंने आयुर्वेदिक करी हुई है लेकिन उनको स्पाइरल के बारे में इतना डीप नॉलेज नहीं है, अगर आप स्पाइरल की वो क्लासेस लगाना चाहते हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर है 9910290288। तो फ्रेंड्स, इसके साथ ही आपसे विदा लेती हूँ। नमस्कार।